आज हम एक्यूट केस करेंगे। मेरे एक रेगुलर पेशेंट हैं, एज उनकी 45 ईयर्स है। मैंने कहा क्या तकलीफ़ है, तो बोला डॉक्टर साहब सुस्तीपन लग रहा है और छींकें फिर से स्टार्ट हो गई हैं। मैंने पल्स रेट भी देखा और टेम्परेचर भी देखा, 100 अराउंड था। मैंने कहा ये कब से है? बोला डॉक्टर साहब आज शाम से ही है। तो मैंने पूछा कैसे क्या हुआ, तो बोला डॉक्टर साहब थोड़ा सा मेंटली काम भी बढ़ गया है, मेंटली प्रेशर भी मेरे पर ज़्यादा हो गया है। मैंने पूछा और बोला डॉक्टर साहब कुछ नहीं, बस यही इच्छा हो रही है कि कोई मुझे डिस्टर्ब ना करे और मुझे शांति से सोने दे। और मैंने नक्स भूमिका के 3 डोज 10-10 मिनट पे 3 बार दे दिए। फिर उसके बाद नेक्स्ट डे फॉलोअप्स के लिए आए। मैंने कहा अभी कैसा है? बोले डॉक्टर साहब अभी तो पूरी तरीके से ठीक है, अभी कोई दिक्कत नहीं है, माइंड भी रिलैक्स हो गया है। जो आपने दूसरी दवा दी थी, हमने एसएल दिया था, तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। मैंने कहा 2-3 दिन दे लीजिए, पूरी तरीके से सही हो जाएगा। तो उसमें हमने पहला रूब्रिक जो लिया था मेंटल एग्जर्शन एग्रावेशन। मेंटल एग्जर्शन एग्रावेशन लेने का कारण ये था कि डॉक्टर साहब मेंटली प्रेशर बढ़ गया है, तब से और तकलीफ़ें बढ़ गई है। मैं इसलिए मेंटल एग्जर्शन एग्रावेशन लिया था। और डॉक्टर साहब सुस्तीपन जैसा लग रहा है, डलनेस हीट ड्यूरिंग, सेकेंड रूब्रिक। और थर्ड रूब्रिक जो इस केस में इम्पॉर्टेंट था, डॉक्टर साहब दिली इच्छा हो रही कि शांति से हम सो जाएं, कोई डिस्टर्ब मत करे। लॉन्गिंग रिपोज एंड ट्रांसक्वालिटी फॉर। और फोर्थ रूब्रिक था डिस्टर्ब एवर्जन टू बी। इसके आधार पर हमने नक्स भूमिका के 3 डोज दिए और 3 डोज देने के बाद पूरी तरीके से वो ठीक हो गए। थैंक यू सो मच।